رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه الحمد لله عدد ما خلق والحمد لله ملء ما خلق والحمد لله عدد كل شيء والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل احترام بزرگوں خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیوں لیلۃ القدر ممکن ہے یہ آج کی رات بھی ہے اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث میں بات واضح طور پر آئی ہے کہ لیلۃ القدر کو 21, 23, 25 کو تلاش کرو ایک حدیث میں یہ بات بھی آئی ہے دوسری حدیث میں 27 کا بھی ذکر ہے اس کے علاوہ تیسری حدیث میں آخری عشرے کی 10 راتوں کا جو سو ذکر ہے اس کے علاوہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام لیلۃ القدر اس اعتبار سے بھی دکھا دیے گئے تھے کہ اس رات کو بارش ہوگی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر کچی مٹھی لگی ہوگی وہ تاریخ بھی طے اور وہ تاریخ 27 نہیں تھی لیلۃ القدر کی جو تاریخیں ہر سال بدلتی رہتی ہیں اس کی کوئی تاریخ فکس نہیں ہوتی کبھی 21 کو بھی ہو سکتی ہے کبھی 23 کو بھی ہو سکتی ہے 25, 27, 29 اللہ کے حکم سے بات ہے ہر سال اس کا بدلنا طے ہے اللہ کی طرف سے کسی ایک رات کو اگر ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ ایک رات ہی لیلۃ القدر ہے تو یہ عقیدہ صحیح ہوگا اس لیے کہ غیب کی باتوں میں سے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے علم دیا ہے تو جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان باتوں کو سکھایا ہے اس طریقے سے سمجھنا ایمان کا حصہ ہے ان کا انکار کرنا کفر ہو جائے گا اور اسلام کی تعلیمات کو غلط سمجھنے کے جو سو مترادف لوگ ہو جائیں گے بنیادی بات رمضان کے مہینے کے تقریباً الحمدللہ 22 دن گزر چکے ہیں دو اہم باتیں ہیں جو رمضان کا مہینہ مجھ کو اور آپ کو اب تک سبق دے چکا ہے جس میں سب سے پہلی بات ہر مسلمان مرد اور عورت کو جاننا چاہیے کہ جو کچھ بھی نیکی میں اور آپ اس مہینے کے اندر کر رہے ہیں چاہے وہ نماز پڑھنا ہے روزہ ہے صدقہ ہے زکوٰۃ ہے لوگوں کی مدد کرنا ہے لوگوں کو راشن دینا ہے یا افطار کرا رہے ہیں یا سحر کرا رہے ہیں یہ کتنا بڑا عظیم کام ہے اس کے پیچھے ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ عز و جل کی اس کے بغیر یہ کام ممکن ہی نہیں تھا اور وہ نعمت اللہ عز و جل کی ہدایت ہے قرآن مجید سورہ رات سورہ نمبر 13 کی آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے بہت اہم آیت ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولو ان قرآنا سیرت به الجبال او قطعت به الارض او کلم به الموت بل للہ الامر جميعا افلم ییأس الذین آمنوا ان لو یشاء اللہ لہدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارية او تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله ان الله لا يخلف الميعاد اتنی عظیم آیت یہ سمجھنے کے لیے رمضان کے مہینے میں اور آپ اگر کچھ نیکی کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑی نعمت ہے اس آیت میں اس بات کو اللہ تعالیٰ واضح طور پہ کہتے ہیں کہ اگر دنیا کے اندر بالفرض قرآن کے ذریعے قرآن پڑھ کر قرآن کی آیت کے ذریعے اگر اللہ تعالیٰ دنیا کے لوگوں کو یہ بتا دیں کہ جو قرآن ہم بھیجے ہیں تمہارے پاس یہ قرآن پڑھنے سے یا قرآن کی برکت سے پہاڑ چل رہے ہیں زمین پہ اگر کوئی دیکھ لیں گا یہ چیز بھی کہ پہاڑ چل رہا قرآن کی برکت سے یا یہ اللہ تعالیٰ دکھا دیں گے کہ قرآن پڑھنے کی وجہ سے زمین کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جا رہے ہیں انسان یہ بھی اگر دیکھ لیا آنکھوں سے پہاڑ چل رہے ہیں یہ بھی اگر دیکھ لیا آنکھوں سے اور اگر اللہ تعالیٰ اپنی اس کتاب کے ذریعے لوگوں کو یہ بھی بتاتے یہ کتاب پڑھنے کی وجہ سے مردے تم سے بات کر رہے ہیں تین بڑی باتیں
यानी कुरान के जरिए अल्लाह ताला इंसानों को बताना चाह रहे हैं, देखो ये कुरान पढ़कर पहाड़ भी चल रहा, ये कुरान पढ़ने से मुर्दे भी तुमसे बात कर रहे हैं, ये कुरान पढ़ने से जमीन के टुकड़े टुकड़े भी हो जा रहे हैं। इतनी कुव्वत वाली, इतनी जो सो बाबरकत किताब अल्लाह ताला नाजिल कर दिए और इंसानियत अपनी आंखों से देख ली ये चीज, उसके बावजूद ही ईमान नहीं लाएंगे लोग। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग कहते थे, आप नबी हैं तो मोजेज़ा बताइए, मिराकल बताइए, ऐसा मोजेज़ा बताओ कि सीढ़ी के जरिए आसमान पे चढ़ जाऊं, और जो कुरान का वादा कर रहे हैं आप, वो कुरान लाके बताओ और से हमको। तो अल्लाह ताला ने अगर हम तुमको कुरान के जरिए पहाड़ को चलाते कर भी बता दिए, जमीन टुकड़े कर कर भी बता दिए, तुम मुर्दों से बात कर कर भी देख लो, तब भी तुम ईमान लाने वाले नहीं। इसलिए हदल्ला, ये ईमान की जो तौफीक मिलती ये अल्लाह की हिदायत की तरफ से मिलती। और अल्लाह ने कहा, और अगर अल्लाह चाहता जमीन पर सारे के सारे इंसानों को हिदायत अता कर देता, लेकिन नहीं, अल्लाह उसे ही हिदायत अता करता है जो हिदायत की तरफ चल कर आता है, जो मानता है, जो कोशिश करता है, जो दिल के मैल को निकालता है, जो नेकी की तरफ आता है, जो खैर की तरफ आता है, जो बुराई को छोड़ता है। तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म का तलब करना, हिदायत का तलब करना, रास्ते का तलब करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्द है। जो तलब करेंगे उसको अल्लाह ताला हिदायत करेगा। सूरतुल फातिहा में बार बार पढ़ा जाता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हम हिदायत मांगते हैं, सिरात मांगते हैं, इल्म मांगते हैं, अमल मांगते हैं, मांगने वाले को दिया जाता है। आज अगर मैं और आप कोई भी नेक अमल रमजान के अंदर कर लिए, ये अल्लाह की हिदायत है। इस हिदायत का अंदाजा मैं और आप लगा लेना और इस हिदायत को संभाल के रखना, इसलिए कि अल्लाह हमको उन लोगों में से नहीं बनाया जो मंदिरों के घंटे बजा रहे, अल्लाह हमको उन लोगों में से नहीं बजाया जो चर्चों में किसी के सामने जो घुटने टेक रहे, अल्लाह हमको उन लोगों में से नहीं बनाया जो खबरों के ऊपर सजदा कर दे रहे, अल्लाह हमको उन लोगों में से नहीं बनाया जो सूरज की पूजा कर रहे, जो चांद की पूजा कर रहे, जो तुलसी की पूजा कर रहे, जो पत्थर की पूजा कर रहे, जो मूर्तियों की पूजा कर रहे, अल्लाह हमको उनमें से नहीं बना। हदल्लाह, ये जो हिदायत है अल्लाह ताला की, अब रमजान के महीने में अल्लाह ने अता किया है, इसका एहसास हम रमजान के महीने के अंदर कर लिए तो बेहतर है। इसलिए कि अल्लाह ताला किसी के दिलों को जब फेर देता, दुनिया की कोई ताकत मिलके भी उसको हिदायत नहीं दे सकती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात में और दुनिया के बड़े से बड़े आलिम की बात में तासीर किसकी बात में? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान जिस पर नाजिल हुआ, हदीस का पैगाम जो सुनाने आए, अपने चाचा अबू तालिब के बाद वो ठहर कर कहते हैं, चाचा जान कान में ही कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, शिर्क छोड़ दो, मैं अल्लाह के बाद आपकी सिफारिश करूंगा उसके हुक्म से। अबू तालिब मरदुल मौत में है, कुरैश के बड़े बड़े सरदार सामने हैं। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात अबू तालिब के सामने हुई तो कुरैश के सरदार ने कहा, अबू तालिब क्या मौत के डर से बाप दादा के दीन को छोड़ देगा? तो अबू तालिब के आखिरी अल्फाज थे, मेरे बाप अब्दुल मुतलिब के दीन पर ही मरता हूँ, ये कहा उसकी रूह कब्ज़ कर ली गई? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज के जरिए भी हिदायत नहीं हुई उसको। इसलिए कि हिदायत अगर तलब करता तो अल्लाह की तरफ से हिदायत उस बंदे को दी जाती। तो ये जो नेमत मिली अल्लाह की तरफ से, ये जो हिदायत मिली अल्लाह की तरफ से, इसकी शुक्रगुजारी करने वाले बने, इसका एहसास करने वाले बने, वरना अल्लाह पहाड़ों को चला कर भी बता देता तो लोग ईमान लेकर नहीं आते। मुर्दे में जान डालकर मुर्दे उठ के जबान से बात कर लेते, अल्लाह की इतनी बड़ी निशानी देख लेते, तब भी लोग ईमान नहीं लाते। जमीन टुकड़े टुकड़े हो जाती ये देख कर भी लोग ईमान नहीं लाते। इसलिए हदल्लाह, हिदायत अल्लाह की तरफ से होती। तो ये जो अल्लाह की हिदायत है, जो अल्लाह की नेमत है, इसको संभाल के रखना, और यही शुक्रगुजारी है। हम आमतौर पे ये समझते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से कोई अगर नेमत दे दी गई, उसकी शुक्रगुजारी करने का मतलब ये है कि जबान से अल्हम्दुलिल्लाह बोलना, जबान से अल्हम्दुलिल्लाह ही कतीरा बोलना। शुक्रगुजारी इंसान के लिए है, जुबान से वो अल्लाह का शुक्र अदा करते रहेगा, लेकिन साथ ही साथ दीन पे कायम रहना ये भी शुक्रगुजारी है। क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में एक बंदे को लाया जाएगा, उस बंदे से कहा जाएगा कि दुनिया में हम तुझे कई सारी नेमतें अदा की थे, चाहे पैसा है, सेहत है, दौलत है, हर चीज़ें अदा किए थे, ये हमारी नेमत जो हम तुझे दुनिया में दिए थे, इसकी शुक्रगुजारी करने के लिए क्या अमल किया? वो कहेगा, या रब्बी तेरी नेमतों की शुक्रगुजारी में मैं दीन सीखता था, दीन सिखाता था, कुरान सीखता था,
कुरान सिखाता था, यानी दीन सीखना सिखाना भी अल्लाह की शुक्रगुजारी है। अभी इस मस्जिद अबू बकर में मैं दर्श देने बैठा हूँ, आप दर्श सुनने बैठे हैं, ये भी इबादत है, और ये सुनना सुनाना भी अल्लाह की शुक्रगुजारी है। इसलिए कि कयामत के दिन वो गवाही देगा, आप जो नेमतें दिए हैं, नेमत की शुक्रगुजारी में हम आपका दीन सीखते थे, दीन सिखाते थे, कुरान सीखते थे, कुरान सिखाते थे। तो मतलब यह है, सबसे पहली बात अल्लाह ताला की हिदायत का एहसास करिए, अल्लाह हमको चुन लिया। आज भी कई लोग हैं जो रमजान के रोजे नहीं रखते, आज भी कई लोग हैं जो रमजान के अंदर रोजे रखते मगर नमाज नहीं पढ़ते, आज भी कई लोग हैं जो रमजान के ना रोजे रखते ना रमजान के अंदर नमाज पढ़ते, उसके बावजूद ऐसे माहौल में रहते हुए भी अल्लाह हमारे दिलों में हिदायत अता करा, इसकी शुक्रगुजारी होना। शुक्रगुजारी है इस दीन पे जिसकी तौफीक अल्लाह ने दिया, उस पे कायम रहना, उस पे जमे रहना, मुस्तकीम रहना, जम जाना, ये अल्लाह की शुक्रगुजारी में से। और जब नेमत अल्लाह ताला अता करता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने सूरतुल कौथर में कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौथर, यकीनन हमने आपको अल कौथर अता किया, जन्नत की वो नहर। और इससे मुराद अल्लामा शेख हुसैन रहमतुल्लाह ने कहा, अनगिनत नेमतें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की गई। ये जो नेमतें आपको दी गई किसको? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। नेमतों का जिक्र करने के बाद अल्लाह ताला कहते हैं, हम शुक्रगुजारी क्या करना है? फसल्ली लिरब्बी का वनहर, ये जो अजीम नेमत है अल्लाह ताला आपको अता किया, इसकी शुक्रगुजारी में नमाज कायम करो। वनहर कुर्बानी करो, कुर्बानी भी इबादत है, सलाह भी इबादत है, कुर्बानी भी शुक्रगुजारी है, सलाह भी शुक्रगुजारी है। ये जो रोजा हम रख रहे हैं, ये दरहकीकत में इबादत के साथ साथ अल्लाह की नेमतों की शुक्रगुजारी हम कर रहे हैं। इफ्तारी आप करते शुक्रगुजारी है, तरावी आप पढ़ रहे शुक्रगुजारी है, कयाम में आप हैं शुक्रगुजारी है, दर्स आप सुन रहे हैं दर्स आप दे रहे हैं शुक्रगुजारी है, कुरान की तिलावत आप पढ़ते शुक्रगुजारी है। अल्लाह के दीन पर कायम रहना सिर्फ जुबान से शुक्रगुजारी नहीं, दीन पर कायम रहना ये भी शुक्रगुजारी की दलील है। अजी दोस्तों, सबसे पहली बात ये नेमत का एहसास हम और आप करें और इस नेमत को कायम रखने की कोशिश करें। दूसरा अहम पैगाम, जो 22 दिन में अगर हम नए सीख लिए तो हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई भी नहीं है। ये एक अहम पैगाम जो रमजान का महीना मुझको और आपको दे दिया कि रमजान के बाद कैसी जिंदगी गुजारेंगे वो छोड़ दीजिए, वो बात की बात है। रमजान के पहले की जिंदगी देखिए और रमजान के 22 दिन की जिंदगी देखिए, जिस झूठ का लिबादा पहन के हम जिंदगी गुजार रहे थे, जिस परसेप्शन में हम झूठे अपनी जिंदगी गुजार रहे थे, जो हम समझ रहे थे कि हमारे पास वक्त नहीं है, हमारे पास टाइम नहीं है, हमारे पास फला जिम्मेदारी है, हमारे पास मजबूरी है, एक झूठी तसल्ली देके जो 22 दिन से पहले जिंदगी गुजार रहे थे, रमजान का महीने के 22 दिन हमारे चेहरे से झूठा नकाब हटा दिया हमारे, कि इतने झूठे थे हम कि ये साल भर में कोई एक दिन करने की इबादत नहीं है, ये एक दिन का रोजा नहीं था, एक दिन की सहरी नहीं थी, एक दिन की इफ्तारी नहीं थी, एक दिन का ज़कात नहीं था, बल्कि मुसलसिल एक महीने की जद्दोजहद मुसलमान को करने की तौफीक अल्लाह ताला दे दिया। ये झूठे गुमान में जो हम जिंदगी को गुजार रहे थे रमजान से पहले, हमारे पास वक्त नहीं रहता, ऑफिस का टाइम रहता, नमाजा कैसा पढ़ लेना, मजबूरी है, फला मामला है, झूठ। आप एक झूठी तसल्ली में जिंदगी गुजार रहे थे, ये टाइम कहां से आ गया, ये रमजान में टाइम कहां से आ गया? कोई तसव्वुर कर सकता है यहां बैठे हुआ इस मस्जिद के अंदर मेरा एक रोजा छूट जाए, कोई तसव्वुर कर सकते हैं? रात में सहरी के वक्त में अगर नींद बेदार नहीं भी हुई, सुबह 6 बजे नींद बेदार होती होगी आपकी, आप बगैर सहरी के नीयत से रोजा रह जाएंगे लेकिन रोजा नहीं छोड़ते, ये हिदायत कहां से आ गई? ये जिस्म में ताकत कहां से आ गई? ये 5 वक्त की नमाजें पढ़ने का टाइम कहां से आ गया? ये तरावी पढ़ने का टाइम कहां से आ गया? ये आधी रात को 2:45 बजे बैठ के अल्लाह के दीन की बात सुनने की तौफीक कहां से आ गई? हिम्मत कहां से आ गई? नींद के छोटे क्यों नहीं आ रहे? जमाई क्यों नहीं आ रही? नमाज को टाइम कैसा निकल गया? एहतिकाफ को टाइम कैसा निकल गया? एक महीना मल्टीपल इबादतें, सिर्फ नमाज पढ़ना नहीं रमजान के महीने में, सहरी से लेके इफ्तार तक 12 से 13 घंटे की एक इबादत, 5 वक्त की नमाजें चल रही, इफ्तार चल रही, सहरी चल रहा, सब्र चल रहा, ज़कात चल रहा, सदका चल रहा, खैरात चल रहा, तरावी चल रही, कयाम चल रहा, तहज्जुद चल रहा, वितर चल रही, दुआएं चल रही, नेक चल रही,
नेकी करने की कोशिश कर रहे हैं, जबान पे कंट्रोल रख रहे हैं, सब कुछ चल रहा, झूठे थे ना। वक्त है ना हमारे पास, जब सारे एक महीने में इतनी ज्यादा मसरूफियत कर ले सकते हम, तो रमजान से पहले की जिंदगी में झूठे में तसल्ली में कहां थे जी? झूठ में हम अपनी जिंदगी गुजारे थे, रमजान हमारा नकाब खींच दिया, आईना बता दिया हमको कि हम कितने झूठे थे, किस परसेप्शन में, किस अजर्शन में, किस गलत फहमी में, किस झूठे लिबास में अपने आप को डालकर एक झूठा मास्क अपनी जिंदगी में पहनकर हम जिंदगी गुजार रहे थे और तसल्ली दे रहे थे अपने आप को, झूठी मजबूरी है, एक झूठी तसल्ली में थे हम, जो हमारे पास नमाज के लिए वक्त नहीं था, सब है। इस झूठे चेहरे को अपने उतार दीजिए, झूठे परसेप्शन को उतार दीजिए, झूठे साबित हो गए हम रमजान के 22 दिन में, अब कोई और दलील हुज्जत की जरूरत नहीं हमको, एहसास करने वाले बने। सबसे पहली चीज हिदायत अल्लाह की थाम के रखी, अगर अल्लाह छीन लिया हिदायत तो फिर समझो फिर दुनिया की कोई ताकत हिदायत नहीं दे सकती, और फिर ये जो हिदायत मिली इस पर इतराने की जरूरत नहीं है, कुर्ता पैजामा पहन लिए, टोपी पहन लिया, तर पहन लिए, तोप पहन लिए, तो आप सबसे बड़े मुत्तकी नहीं होंगे आपके बस्ती के, आपसे बड़े बहुत लोग आए जो आपको नजर में भी नहीं आते, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में इरशाद फरमा, बंदा जब पैदा होता है नुतफे की शक्ल में, ड्रॉप ऑफ स्पर्म की शक्ल में, 40 दिन नुतफा माँ के पेट में रहता, 40 दिन के बाद दूसरे 40 दिन खून का लोथड़ा बनता, तीसरे 40 दिन इंसानी बच्चे की शक्ल लेता, 4 महीने मुकम्मल होते इस तरीके से, 14 to 3 चौथे महीने में रूह डाल दी जाती इसके जिस्म में, अब जब रूह डाल दी जाती दुनिया में जो जन्म लेता 5वें महीने के बाद, गुमला 9 महीने माँ के पेट में गुजार कर, और उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में हवाले से कहा कि बंदा दुनिया में ऐसा दिखता है कि नेकी करने वाला है, नमाज, रोज़ा, सदका, ज़ैरात, खैरा सब चल रहा, रमज़ान से पहले झूठा लिबास, रमज़ान नकाब उतार दिया, फिर रमज़ान के बाद कुछ और परसेप्शन में जीना चाह रहे हैं, तो कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान नेकों की तरह ज़िंदगी गुजारते रहता है, यहाँ तक कि उसकी नेकियाँ उसके जन्नत के करीब रह जाती है और उसके और जन्नत के दरमियान एक हाथ का फासला बाकी रह जाता, यानी नेकियों के जरिए जन्नत के रास्ते पर चला गया था, दुनिया समझती के जन्नत ये, इन्हें भी परसेप्शन में के जन्नत में जाने वाला हूँ, यहाँ तक के अल्लाह के इल्म में है बंदे की हद क्या है, बंदे की सोच क्या है, बंदे का अकीदा क्या है, बंदे के अमल की लिमिट क्या है, यहाँ तक के इंसान जन्नत और उसके दरमियान एक हाथ का फासला बाकी रह जाता है, तकदीर में लिखा फैसला होता है, जन्नतियों के अमल कर रहा था एक हाथ का फासला बाकी रह गया था, जहन्नमियों जैसे अमल करना शुरू कर देता, हत्ता कि अमल ऐसा चलता जाता जब मौत आती तो जहन्नमी की मौत मरता। जिस परसेप्शन में अपने आप को हम समझ रहे हैं हम बहुत अच्छे हैं, हिदायत पकड़ के रखना पड़ता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे को बोले लेट जा, बेटा कह दिया बाप से तालीम और तरबियत के नतीजे में आप काट दीजिए, सदा जिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन, सब्र करने वाले पालेंगे आप मुझे। उसके बावजूद दोनों वालिद और बेटे दुआ कर रहे हैं, रब्बी जअलनी मुकीमस सलाह, अल्लाह नमाज पर कायम रखना हमें, मेरी औलाद को नमाज पर कायम रखना, सब कुछ है लेकिन उसके बाद हिदायत पर कायम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान में कमाल के दर्जे पे पहुंचे थे, मेराज के सफर पर अल्लाह से नूर के पर्दे के पीछे से कलाम हो गया, जन्नत का दीदार, जहन्नम का दीदार, जिब्रील अलैहिस्सलाम को अशरी शक्ल में देखिए, ईमान के किस दर्जे पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे सोचिए आप। लेकिन ओहद के दिन जब पलट रहे थे घर को, सहाबा कराम से कहा आओ एक सफ में खड़े हो जाओ, और सफ में खड़े होकर कहते हैं अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना ईमान वज़य्यिनहु फी कुलूबिना वकर्रिना अल-कुफ्र वल-फुसूक वल-इस्यान वज़अलना मिनर राशिदीन। इतने कमाल के दर्जे पर ईमान के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, लेकिन अल्लाह से दुआ करें अल्लाह मेरे ईमान को मेरे करीब महबूब कर दे, इस्लाम की सारी बातों को खुशी से मेरे दिल में समा दे, नफरत दे दे कुफ्र से, नफरत दे दे हर किस्म की नाफरमानी से। किसकी दुआ है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो ये जो हिदायत मिली इसको थाम के रखिए, ये जो हिदायत मिली अपने अमल से, अपने गुस्से से, अपने बातिल अकीदे से, किधर भी पलटी मार सकती आप, ऐसी पलटी जो कभी इंसान को हिदायत के रास्ते पर नहीं लेके आ सकती।
शमले वाले, पगड़ी वाले, सुरमे वाले, इतर वाले मौजूदा जमाने में बहुत है। कहां कौन पलटी मार देता आपको अंदाजा भी नहीं होता। लोग आपको कुरान पढ़ के सुनाएंगे लेकिन गुमराही की बात, लोग आपको हदीस पढ़ के सुनाएंगे लेकिन गुमराही की बात। अब मौजूदा जमाने में सबसे बड़ी मिसाल अगर कोई है, इंजीनियर अली मिर्जा, इन्हें पैदावार है अहले हदीसों की। इसके उस्ताद शेख जुबैर अल-ज़ई है, अहले हदीसों के बड़े आली मुहद्दिस, इन्हें उस्ताद का उस्ताद बनने गया। बादू वाले दीवार के इधर जो रहते, देखिए आप नाम लिए तो इससे पहले क्या कि हो गया था, जरा नाम नहीं ले रहा हूं। वो बाजू वालों से डीवर चलते थे शेख जुबैर अल-ज़ई के, तो शियाओं की किताबा निकाल के इसको पढ़ने करने लगाए तो इतना असर वो किताबों का हो गया कि अब सहाबा को गाली देने वाला बन गया। अमीरे माविया के बारे में ये कह रहा कि माविया अगर आज तुम हमारे दौर में होते हम तलवार उठा लेते तुम्हारे खिलाफ में। अल्लाह अकबर कबीरा। कातिबीन वही, सूरे तौबा की आयतें लिखने वाले, वो अमीरे माविया पे तौमत लगा, गुमराही ऐसी मुसल्लत कर दी अल्लाह ताला इसके ऊपर, अब इसकी गुमराही इसको हिदायत में नजर आ रही, और जो जो इसके नक्शे कदम पे चल रहा, जो जो इसका फॉलोअर बन के, सबके सब गुमराह हो रहे हैं। याद रखिए आप, नहीं बात तो अच्छी कर रहा ना, इबलीस भी अच्छी करता बात। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को अल्लाह ताला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कात के माल की निगरानी पर ठहराए थे। रात का वक्त था, इंसानी शक्ल में आया एक आकर माल चुरा के ले गया। अबू हुरैरा पकड़ लिए, पकड़ते बोला कि मैं मजबूर हूँ, बीवी बच्चे हैं, थोड़ा राशन चोरी करने की इजाज़त दे दो, बस खा लूँगा। अबू हुरैरा उसकी बातों में आगे छोड़ दिए। दूसरे दिन सुबह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा कर रात में एक आदमी आया था, बैतुल माल का मार चुराया था, मैं पकड़ लिया था लेकिन मैं छोड़ दिया मजबूरी है बोलकर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अबू हुरैरा आज रात में फिर आने वाला है। दूसरी रात को पहरा दे रहे हैं, दूसरी रात को भी आया, फिर चोरी करा, फिर अबू हुरैरा पकड़े, फिर मजबूरी बताया, फिर अबू हुरैरा छोड़ दिए, फिर सुबह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा वो आज रात फिर आया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अबू हुरैरा क्यों छोड़ा, आज तीसरी रात फिर आने वाला है। तीसरी रात भी आया, फिर चोरी करा, फिर हाथ पकड़े, फिर मजबूरी बताया, फिर छोड़ने लगा, तो जाते जाते कहने लगा अबू हुरैरा एक नसीहत करता हूँ सुन ले, इस पर अमल कर ले, अल्लाह शैतान के शर से तुझे बचा लेगा। अबू हुरैरा ने कहा क्या है बता। कहा रात के वक्त में आयतल कुर्सी की तिलावत कर ले, अल्लाह शैतान के शर से तुझे बचा लेगा। चले गया सामान लेके। सुबह फजर की नमाज के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फिर अबू हुरैरा ने कहा ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज फिर आया था लेकिन मुझे नसीहत कर कर गया कि रात को आयतल कुर्सी की तिलावत कर लो, अल्लाह ताला शैतान के शर से बचा लेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अबू हुरैरा वो तो झूठा है, तुम जानते हो तुम तीन रातों से किससे कलाम कर रहे थे। कहा आप बेहतर जाने। कहा वो शैतान था जो इंसानी शक्ल में आया, वो तो झूठा है लेकिन ये जो आयतल कुर्सी की नसीहत किया ये बड़ी सच्ची नसीहत तुझको कर कर गया है। अब इंजीनियर अली मिर्जा इबलीस से बढ़ के, इन्हें तो फरिश्तों में उठक बैठक थी इसकी, फरिश्तों में सोहबत मिल गई थी इबलीस को, उसके बावजूद ऐसा दरगाह रांदा हो गया, कयामत तक के दिन की महुलत मांग लिया अल्लाह से, अल्लाह ताला अता कर दिए, उसके बावजूद हिदायत कभी मिलने वाली नहीं है उसको। आज के जमाने में और कयामत तक आने वाले लोगों में अभी याद रखिए अजीज दोस्तों, जो गुमराह है, जो डिविडियट है, सहाबा को गाली लाने वाला रहेगा, अबू हुरैरा को बुरा कहने वाला, हजरत आयशा को बुरा कहने वाला, अबू बकर को बुरा कहने वाला, उमर को बुरा कहने वाला, उस्मान को बुरा कहने वाला, माविया को बुरा कहने वाला, ये सब के सब दुश्मन इस्लाम है। मुसलमानों के छोले में भी एक है सलमान नदवी नाम से, दिल्ली में रहने वाला, इनके जैसा तो नहीं है यूं मारने वाला लेकिन सुन्नियों के चेहरे में है, लेकिन अबू हुरैरा को दरबारी कहता, अबू हुरैरा को हकीर करके बताने वाला, जो लफ्ज सहाबा की इज्जत गिराया, अजमत सहाबा पे उंगली उठाया, सहाबा की गुस्ताखी किया, सबसे बड़ा दुश्मन इस्लाम आज के जमाने में यही है। ऐसे मुखरिरों से बचकर रहिए, ऐसे उलमा से बचकर रहिए, ऐसे पगड़ी वालों से बचकर रहिए, ऐसे यूट्यूबर से बचकर रहिए जो सहाबा की नफरत हमारे अंदर डालते। रमजान के महीने में एहतिकाफ में बैठे हुए होंगे आप, लेकिन सहाबा की दुश्मनी सिखाने वाला अगर एक भी एहतिकाफ में दिखा
फौरी मस्जिद के बाहर इसको ढकल के निकाल देना। इसका एतिकाफ की इबादत वगैरह सब गलत, इसका अकीदा पहले सही होना, उसके बाद इसकी हर इबादत सही होगी। मौजूदा जमाने के अंदर कई सारी कोई फॉर्च्यूनर पार कर करते जरा डाल लीजिए भाई। अब किसी भी किस्म की गुमराही मौजूदा दौर में आपको जो सो लोगों से बचना है, सहाबा का दुश्मन रहता उन्हें, और आज के जमाने में शकील बिन हनीफ के भी कुछ चेले निकले जो अपने आप को कयामत से पहले आने वाले ईसा होने का दावा कर दिया। ये कोटले की बिस्ताव में केक बनाते, दो लोग आए शकील बिन हनीफ के, यही यहां की कोटले की बिस्ताव में। क्या है अकीदा? रमजान गुजर जा रहा, कुरान पढ़ ले रहे हैं, हदीस पढ़ ले रहे हैं, अकीदा नहीं सीखा जा रहा। मौजूदा जमाने के जो फितने से आगा हो जाना, हर कोई आगा हो जाना। जो कोई दुनिया में ये कहेगा कि कयामत से पहले ईसा जो आने वाले हैं वो मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, वो नाजिल होकर आने वाले हैं मीनारे पैदा पर से सीरिया के अंदर, उनके वालिद नहीं है। जो कोई दुनिया के अंदर आज बोलेगा मैं वो ईसा हूं जो कयामत से पहले आया हूं, तो मां का नाम मरियम रहना, बाप का नाम क्या रहना, वालिद नहीं है उनकी। शकील बिन हनीफ, हनीफ की औलाद, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, अम्मा का नाम चिराग बीबी, सिर्फ इब्ने मरियम पैदा होकर आने वाले नहीं है। ऐसा शकील बिन हनीफ, हनीफ के नुतफे से पैदा होकर आया, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी चिराग बीबी के बतन से पैदा होकर आया। ईसा जो आने वाले कयामत से पहले नाजिल होकर आने वाले हैं, पैदा होकर नहीं। 30 से 33 साल उम्र की जिंदगी का हिस्सा होगा, नाजिल होकर आएंगे, 7 साल खिलाफत करेंगे, दज्जाल को खत्म करेंगे, वहीद और इमाम महदी का होगा, वहीद और याजूज माजूज का होगा, उसके बाद इंतकाल होगा और आपकी कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के बाद मदीने में आपको दफन किया जाएगा। शकील बिन हनीफ के फितने रहिए, इंजीनियर अली मिर्जा के फितने से बचकर रहिए, जो किस चीज का दावा किया हुआ है। आज ही एक अहले हदीस साहब है, ये अहले हदीस में डुप्लीकेट निकले, अभी एक गौता देना अहले हदीस के पानी का बनाना पड़ता है। मिर्जा इंजीनियर के वीडियो शेयर करके बताया जा रहा, अच्छा तो है ना भाई, वो मिर्जा अली इंजीनियर जो ये कह दिया कि अल्लाह ताला की सिफत है अलहई, अलहई यानी हमेशा से जिंदा, हमेशा जिंदा रहने वाला। तो इंजीनियर मिर्जा का एक बयान ये है जो ये दावा किया, कयामत में जब अल्लाह ताला हमको उठाएगा हमेशा की जिंदगी दे दरा, तो मतलब अल्लाह ताला अपनी सिफात हमको दे दरा, हम मिनी गॉड बन गए जो अपने आप को खुदा समझ रहा, ये काफिर ने तो और क्या है, खुदाई की सिफत का दावा करने वाला। ऐसे जोहला से बच कर रहिए, इबलीस इससे नेक दर्जे पर था फरिश्तों में, लेकिन ऐसे लोगों से बच कर रहिए। फितने नए नए किस्म से सोशल मीडिया आपके आपके सामने लाते रहेंगे, नया जो ट्रेंड चल रहा रेड काओ का ट्रेंड चल रहा, लाल गाय सुने, जरा हाथ उठाइए लाल गाय के बारे में कितने जने सुने, क्योंकि YouTube पे खाली डॉक्यूमेंट्रीज दज्जाल के बारे में, बरमोडा ट्रायंगल के बारे में, वहां गए तो ऐसा हो जाता, अरे दुबई की बिल्डिंग देखो ट्रायंगल दिख रहा, दज्जाल ही आने वाला है, अरे सऊदी अरब में देखो वो लाइन बना रहे, कई को बना रहे मालूम, दज्जाल उस पर चलते हुए आता कहते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल दिए दज्जाल तो निकलने वाला ही छे, ये लाइन शहर बना तो निकलना है जरूरी नहीं है, रेड काव आने वाली है, बीच में नहीं, रेड काव आने वाली है। यहूदी इजराइल के अंदर कई सारी लाल गायों को कुर्बान करने वाले क्या वजह से है, अरे दज्जाल आ जा रहा, इसको कुर्बानी दे दो, दज्जाल आता। कुर्बानी जो लाल गायों की वो लोग देंगे, बिस्मिल्लाह ही अल्लाह अकबर बोल के देंगे तो अल्लाह के लिए है, लेकिन मकसद क्या है, दज्जाल निकलना, दज्जाल काफिर है। अल्लाह के नाम से कुर्बानी देंगे या दज्जाल के नाम से कुर्बानी देंगे, दज्जाल के नाम से कुर्बानी देंगे तो कुफ्र है, अल्लाह के नाम से कुर्बानी देंगे दज्जाल निकलने के लिए तो दज्जाल काफिर है।
आज मौजूदा जमाने में ऐसे लोग हैं जो आपको ये बोलते हैं ये दज्जाल वज्जाल कुछ भी नहीं है। क्या है फिर दज्जाल? बोले तो इंटरनेट, 5G 6G। आज से 10 साल पहले मैं सुनता था रेडियो को लोग दज्जाल बोलते थे, आज इंटरनेट को दज्जाल बोलते हैं। दज्जाल कौन है जान लीजिए, ये गाय काटे तो आता, ये सऊदी अरब की लाइन बनी तो आता, दुबई के बिल्डिंग में बन गए तो आता, सऊदी अरब की पुलिस के ड्रेस पे एक आंख उतरे हुई है तो आता, तो एक आंख उतरे भी रही तो दज्जाल के प्रसार हो जाते ना। ये सिर्फ डॉक्यूमेंट्रीज देख लेके, क्या नाम है मशहूर डॉक्यूमेंट्री का जो दज्जाल पे बनती, क्या नाम है? एल्यूमिनाइटी। ये इल्लना बना दे दीवार के उधर जो है, ये इल्लों के कारनामे हैं पूरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब गवाही दे दी, बस नबी की गवाही पर ईमान लाते, जन्नत है नहीं है जन्नत? देखे क्या, क्यों ईमान लाए? नबी की गवाही पर ईमान लाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की गवाही पर ईमान लाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दज्जाल एक इंसान है। तमीम दारी रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस, भाई वक्त हो गया नमाज का, ठीक है 5 मिनट। तमीम दारी की हदीस, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफर करते हुए निकले जजीरे में, कश्ती में, समंदर में सवार तमीम दारी अपने साथियों के साथ निकले, और रास्ते में समंदर में तूफान आया, कश्ती रास्ता भटक गई, और भटकते भटकते रास्ता एक आइलैंड के पास गई। आइलैंड पे उतरे तमीम दारी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना में आकर ये वाकया सुना रहे हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक कर दी, ऑथेंटिकेट कर दिया, तमीम दारी तू जो जो कहता है तमाम बातें सच्ची हैं, सुन लीजिए दज्जाल क्या है। कहा तमीम दारी आइलैंड पर उतरे, ऐसे बालों वाला जानवर था जिसका मुंह और जिसका दुबुर उसकी बैक दोनों में फर्क महसूस नहीं होता था। तमीम दारी उतरे, कहा कमबख्त कौन है तू? कहा मेरे बारे में जान लोगे, अंदर एक शख्स है जो बहुत जमाने से तुम्हारे इंतजार में, जाओ। तमीम दारी उनके साथ ही अंदर गए, अंदर गए तो लंबे खद का आदमी है, जंजीरों में जकड़ा हुआ है। तमीम दारी ने पूछा कौन है तू? वो इंसान जवाब देता है मेरे बारे में तो तुम जान ही लोगे, ये बताओ कि तुम कौन हो? कहा मैं तमीम दारी हूं, हम सफर कर रहे थे मदीना की तरफ, ईमान लेकर आए जा रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए। तो वो कहता है इंसान, अच्छा वो आखिरी नबी आ गए? कहा आखिरी नबी आ गए। कहा क्या हिजरत हो गई मक्के से मदीना? कहा हिजरत हो गई। कहा क्या पहली जंग हो गई? हाँ जंगे बदर हो गई। कहा किसको फतेह मिली? कहा मुसलमानों को फतेह मिली। तो कहता है अब तुमने जो कहना था कह दिया, सुन लो मेरी बात, तुमने पूछा मैं कौन हूं, मैं दज्जाल हूं, अन करीब अल्लाह मुझे खुरूज की इजाजत देगा, एग्जिट की इजाजत देगा, और जमीन पर फैलने वाला है। 40 दिन जमीन पर फितना रहेगा, कितने? 40 दिन। पहला दिन 1 साल के बराबर, दूसरा दिन 1 महीने के बराबर, तीसरा दिन 1 महीने के बराबर, 1 हफ्ते के बराबर, 1 वीक के बराबर, बाकी 37 डेज आम 24 घंटों के दिन के बराबर उसके जो सो वहां पर गुजरेंगे। 40 दिन जमीन पर फितना मचाएगा, जमीन पर जब फितना मचाएगा 70,000 यहूदी रहेंगे जो दज्जाल का साथ देंगे। उनका मकसद ये है दुनिया में इनकी हुकूमत, इनका राज आ जाए, लेकिन मक्का और मदीना में दाखिल नहीं होंगे। अब उसके से गाय काटने दो, सुअर काटने दो, बंदर काटने दो, अल्लाह का हुक्म के बगैर दज्जाल निकलने वाला नहीं है। ये इल्यूमिनाटी की डॉक्यूमेंट्री आ गई, रेड काउ जमा हो रही, दुबई की बिल्डिंग बन रही, सऊदी अरब के पुलिस के ऊपर आंख आ रही, सऊदी अरब में लाइन बन रहा, आप परेशान हो रहे। दज्जाल खुद तमीमदारी से कहा अनखरीब मुझे अल्लाह निकलने की इजाजत देगा। वो अनखरीब बोल के भी 1450 साल हो गए, दज्जाल अपनी जुबान से बोल के भी 1500 साल हो गए, अभी नहीं निकला। लिहाजा बेवकूफी वाली बातों में मत पड़िए, ना इंजीनियर मिर्जा के पीछे पड़िए, ना ऐसी बिनाडी डॉक्यूमेंट्री के पीछे पड़िए। जो वादा अल्लाह ने कर दिया ईमान लाओ, जो वादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिया ईमान लाओ। दज्जाल निकलेगा, जमीन पर फैलेगा, अल्लाह ताला उसको ऐसी ऐसी ताकतें देंगे कि ईमान वाले लोग उसका मुकाबला कर सकेंगे, जो ईमान में कमजोर है उसकी बातों में आ जाएंगे, कुफ्र की तरफ चले जाएंगे। हत्ता के ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा, जैसे नाज़िल होंगे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, फजर की नमाज के लिए इकामत दे दी गई होगी, पलट कर देखेंगे ईसा अलैहिस्सलाम आ गए, ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे मेहदी अलैहिस्सलाम आइए हमारी इमामत करिए, ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे मेहदी
अकामत तुम्हारे लिए दी गई है, तुम अपनी कौम के इमाम हो, तुम नमाज पढ़ो। मेहदी नाम के भी डुप्लीकेट बहुत निकल गए आज के जमाने के अंदर, अब तक तो 56 निकल गए होंगे। एक टोली चौकी 555 होटल में भी बैठता, बाद में जाके भोंगीर में बैठा, वक्त नहीं है इतना जान पे ठहरे हुए अपनी बात करने के वास्ते। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा 40 दिन इमाम मेहदी, कौन होंगे इमाम मेहदी? वालिद का नाम अब्दुल्ला, वालिदा का नाम आमिना, मक्का शहर में पना लेने वाले अहले मुल्क की निशानियों से जान लेंगे। इमाम मेहदी करेंगे, ईसा इमामत करो, ईसा अलैहि सलाम कहेंगे आप इमामत करिए, इमाम मेहदी फजर की दो रकात नमाज पढ़ाएंगे, ईसा अलैहि सलाम उनके पीछे दो रकात नमाज पढ़ेंगे। नमाज पढ़ते ही अजीम मकसद दज्जाल को कत्ल करने के लिए खंजर लिए हुए ईसा अलैहि सलाम निकलेंगे। ईसा अलैहि सलाम के साथ मुसलमानों की फौज निकलेगी, 70,000 यहूदी काले लिबास में, कौन से लिबास में? काले लिबास में। नेतन्याहु को देख लीजिए, जब से फलस्तीन पे हमला कर रहा, जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करता काले कलर का लिबास पहनकर आता। तो फिर ईरान के अंदर भी यहूदियों का एक तबका रहता जो इन्हीं के नशे कदम पर है, इस वजह से ईरान के अंदर 1500 यहूदी आज रहते, बीचों बीच उनको निकाला नहीं जाता। क्यों? इनके मिलके ताल्लुकात मिले हुए। ज्यादा ऊंची आवाज में बोले तो उधर आवाज जाती, उधर वाले फिर इधर आ जाते, बाहर से निकलने नहीं देते। फिर कहा इमाम मेहदी नादिर होकर आए, नमाज पढ़े, खंजर लिए, लुद मुकाम पर पहुंचेंगे। आज इज़राइल का मिलिट्री एयर बेस है लुद। लुद मुकाम पर ईसा अलैहि सलाम का मुकाबला दज्जाल से होगा। जैसे दज्जाल देखेगा ईसा अलैहि सलाम को, जैसे नमक पानी में घुल जाता है वैसे घुलना शुरू हो जाएगा ईसा अलैहि सलाम। खंजर को सीने में डालेंगे दज्जाल के, निकालेंगे बाहर, लोगों को दज्जाल का खून बताएंगे। जैसे दज्जाल का खून देखेगा लोग समझ जाएंगे जमीन का सबसे बड़ा फितना खत्म हो चुका है। आदम अलैहि सलाम से लेके कयामत तक इससे बड़ा फितना कोई नहीं है जो लोगों को अल्लाह के दीन से गुमराह करने वाला है। जैसे दज्जाल खत्म होगा अमन अमान दुनिया में फैले, ईसा अलैहि सलाम की 7 साल की खिलाफत। दज्जाल खत्म हुआ, याजूज माजूज, आमतौर पे जुड़वा भाइयों को बोलते हैं याजूज माजूज जा रहे। याजूज इंसानों के कबीले का नाम है, माजूज इंसानों के लिए कबीले का नाम है। इतनी पॉपुलेशन, इतनी तादाद, इनके कसीर तादाद में आप ऐसा समंदर से गुजरेंगे तो पूरा पानी गटर जाएंगे, इतनी बड़ी जो ताकत है। ये याजूज माजूज से मुकाबला करने की ताकत नहीं रहेंगी। याजूज माजूज जहां पानी की नदी से गुजरेंगे पूरा पानी खत्म कर देंगे। याजूज माजूज समझेंगे हम जमीन पर काबिज हो गए, तीर निकालेंगे आसमान की तरफ चलाएंगे। जब आसमान पर उनका तीर चलेगा, तीर को खून लगकर तीर आकर जमीन पर गिरेगा। जब याजूज माजूज देखेंगे तो कहेंगे अरे जमीन वाले भी हमसे भाग गए, आसमान वालों को भी हमने खत्म कर दिया। जैसे ये तकब्बुर वाली कौम जमीन पर होगी, ईसा अलैहि सलाम होंगे, मेहदी अलैहि सलाम होंगे, मुसलमान होंगे, इनसे मुकाबला की ताकत नहीं रहेगी। अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह इनके शर से बचा, तो अल्लाह इनकी गर्दनों में एक कीड़ पैदा कर देगा। वो कीड़े जैसे उनकी गर्दन में पैदा होगा पूरी याजूज माजूज की कौम जमीन पर मर जाएगी। लाशें लाशें पड़ी होगी, उनकी बदबू का मुकाबला नहीं कर सकेंगे इंसान। ईसा अलैहि सलाम फिर दुआ करेंगे अल्लाह इनकी बदबू के शर से बचा ले। आसमान से अल्लाह ऐसे परिंदों को भेजेगा जिनकी गर्दनें ऊंटों की तरह होंगी। वो फरी आएंगे परिंदे पूरी याजूज माजूज की लाशों को उठाकर ले जाकर उस जगह पे फेंक देंगे जहां अल्लाह तआला ने हुक्म देगा। उसके बाद बारिश होगी, जमीन से खून और गंदगी दूर कर दी जाएगी। उसके बाद अमन अमान का साल होंगे, 7 साल अजीम खिलाफत के शुरू होंगे। किसके? खिलाफत के। आज मुसलमानों को एक गुमराही जो की जा रही है, इख्वानी नजरिए वाले लोगों से खिलाफत कायम करो, हर हल खिलाफत है, खिलाफत ला इलाहा इल्लल्लाह, खलीफा लेकर आ जाओ। ये बड़े बड़े बातें बंद करो, घरों में बैठो, खलीफा तो आने वाले हैं वो ईसा अलैहि सलाम है, वैसी खिलाफत कयामत तक किसी की आने वाली नहीं है। ये खलीफा के नाम पे, खिलाफतों के नाम पे लोगों को गुमराह करना, अटैक कर देना, जिहाद कर देना, मार देना, फलस्तीन चले जाएंगे, सीरिया चले जाएंगे, फलां निकल जाएंगे, यहाँ अगर डोड़ा डंडे चार आगे घेरने के वास्ते तो यहाँ से नहीं निकल सकते, बड़ी बड़ी बातें करना। लिहाजा इस्लाम के नजरिए पे कायम रहो, मनहज सलफ पर कायम रहो, हकीकी दीन पर कायम रहो, सहाबा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर कायम रहो। इस खिलाफत वाले फितने से बचिए, खिलाफत तो होगी, हमारा ईमान है ईसा अलैहि सलाम की खिलाफत होगी। कैसे? 7 साल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐसे अमन का दौर बच्चा छोटा
सांप से खेलेगा लेकिन सांप बच्चे को नहीं ढसेगा। भेड़ शेर के साथ फिर रहा होगा लेकिन शेर जो सो भेड़ बकरी को नहीं खाएगा। इतने अमन अमान का दौर, लोग अपने सरों पर अपनी जकात का माल लेकर फिरेंगे, जकात दे लो, लेकिन इतनी माल की फरावानी हो जाएगी, हर एक के पास इतना पैसा होगा, जकात का माल कलेक्शन करने वाला जमीन पर कोई बाकी नहीं रहेगा। सात अजीम साल ईसा अलैहि सलाम के चलेंगे, आपका फिर इंतकाल होगा, आपकी नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी और आपकी कब्र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के बाद दफन आपको किया जाएगा। दज्जाल आने के टाइम आता, ईसा अलैहि सलाम आने के टाइम आएंगे, इमाम मेहदी हकीकी आने के टाइम आएंगे, याजूज माजूज आने के टाइम आएंगे। कोई रेड काउ के इंतजार में मत रहिए, बरमोडा ट्रायंगल के इंतजार में मत रहिए, दीन खराब करने वाली बातें, अकीदे की हिफाजत करो। उमूर गैब मैटर्स ऑफ अनसीन जितने रहते, गैब की बातें जितने रहती, ईसा अलैहिस्सलाम का मामला भी गैब की बातों में से, इसमें अक्ल नहीं लड़ाना, सिर्फ जो बातें कुरान और सुन्नत में ईमान लाना, गैब की बातों पे अक्ल लड़ाए दीन से गैब हो जाते, इससे पहले भी कई लोग गैब हो गए। अल्लाह ताला हमारे अकीदे की हिफाजत फरमाए, सलामती का मामला फरमाए। व सल्लल्लाहु अलै नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही व सल्लम तस्लीमन कसीरा।